अस्सलाम वालेकुम। गंदी से गंदी खांसी लगी हुई है जो किसी तरह से ठीक होने में नहीं आ रही है और चेस्ट इन्फेक्शन हुई हुई है। वो एक एंटीबायोटिक से ठीक नहीं होती है, दूसरी एंटीबायोटिक इस्तेमाल करते हैं फिर भी ठीक नहीं होती है, और या फिर दौरे पड़ रहे हैं खांसी के फिर भी वो ठीक नहीं हो रहे। तो जो रेमेडी आज मैं दूंगी मैं पूरे प्रूफ्स के साथ दूंगी, यानी सारे जैसे मैंने खुद जो यूज़ किए वो भी बताऊंगी, जो दूसरों को मैंने ये यूज़ करवाई उसके क्या अमेजिंग रिजल्ट्स मिले वो आपको बताऊंगी। हुआ इस तरह से कि जब हम कनाडा में आए तो यहाँ पर आमना बहुत छोटी सी थी और उसको खांसी जब लगती थी, उसकी चेस्ट इन्फेक्शन होती थी तो वो ठीक नहीं होती थी, और फिर एक एंटीबायोटिक देती थी वो नहीं ठीक होती थी, फिर दोबारा से फिर देती थी फिर नहीं ठीक होती थी। तो मैं तो बहुत बड़े मसले में फंस गई। अभी हम यहाँ स्ट्रगल कर रहे थे, नए नए कनाडा में आए थे, और कभी रात को इनके पापा कभी घर होते थे कभी नहीं होते थे, और रात को तबीयत ख़राब हो जाती थी जब आमना की, तो मैं बहुत परेशान हो जाती थी। फिर मैंने इसका जिक्र अपनी एक फ्रेंड से किया तो उसने उसने कहा, ओ मेरे बेटे को भी सेम प्रॉब्लम है और मैं उसको ये रेमेडी देती हूँ, तुम परेशान ना हो, तो वो ठीक हो जाता है। तो मैंने उससे फिर वो रेमेडी ली। फिर मैंने क्या किया कि मैंने इसको जैसे ही इसको चेस्ट इन्फेक्शन होती थी तो मैं उसको ये रेमेडी साथ साथ देना शुरू कर देती थी, और पहली ही एंटीबायोटिक के साथ बिल्कुल ठीक हो जाती थी। तो मैंने बहुत रिलैक्स फील किया अपने आप को। यहाँ की चूंकि वेदर बहुत ठंडा है और जैसे वेदर थोड़ा सा चेंज होता है बच्चों को फ्लू हो जाता है, और डॉक्टर जो है यहाँ पे जल्दी एंटीबायोटिक नहीं देते। और मैं हैरान थी कि हम पाकिस्तान में तो जैसे बच्चों को होती है चेस्ट इन्फेक्शन होती है, फ्लू होता है, तो हम साथ ही एंटीबायोटिक देना शुरू कर देते हैं। तो यहाँ के डॉक्टर क्यों जल्दी एंटीबायोटिक नहीं देते हैं? तो और इससे हम थोड़ा गुस्सा भी होते थे कि देखो हम वहाँ पे ठीक थे, वहाँ तो फौरन बच्चों को बच्चे ठीक हो जाते थे, यहाँ पे डॉक्टर जो है वो जल्दी एंटीबायोटिक ही नहीं देते हैं। फिर मैंने उसकी वजह जानने की कोशिश की तो मालूम हुआ कि एंटीबायोटिक जो मेडिसिन है उसके अंदर जो है वो इस तरह के केमिकल होते हैं जो कि आपके बच्चे का जो गट है, जो स्टमक है, एंटीबायोटिक को तो नहीं पता ना, उसमें उस केमिकल को तो नहीं पता, वो हेल्दी बैक्टीरिया को भी मार देता है, जो कि गट फ्लोरा के लिए बहुत ज़रूरी होते हैं, बच्चों को डाइजेशन के लिए बहुत ज़रूरी होते हैं। तो इसकी वजह से डॉक्टर यहाँ पे जल्दी एंटीबायोटिक नहीं देते हैं। तो फिर मैंने सोचा कि मैं ये रेमेडी फाज और जैद पर भी ट्राई करती हूँ, कि जैसे उनको भी फ्लू होता था तो मैं उनको ये रेमेडी देना शुरू कर देती थी, और एंटीबायोटिक की नौबत ही नहीं आती थी। वो चूंकि थोड़े से बड़े थे तो इस वजह से उनको नौबत ही नहीं आती थी एंटीबायोटिक देने की, तो मैं बहुत रिलैक्स हो गई। कभी कभार एंटीबायोटिक दी होगी, अदरवाइज ये इसी तरह ही ठीक हो जाते थे। और उसके बाद मैंने चूंकि मुझे अब इस पे थोड़ा यकीन आ गया था, बल्कि बहुत यकीन आ गया था इस रेमेडी के ऊपर, तो फिर मैंने दूसरों को भी बताना शुरू कर दिया। तो मेरे नेफ्यू को जो है वो बहुत ज़्यादा शदीद जो है वो फिट्स खांसी के पड़ते थे और वो किसी तरह से ठीक नहीं हो रहे थे, और उसकी शादी थी और डॉक्टर ने इनहेलर तक उसको रिकमेंड कर दिया था। तो मैंने उसको कहा कि पहले आप ये रेडमेडी यूज़ कर लें, अगर आपका ठीक हो जाते हैं तो ठीक है, अब अदरवाइज दूसरी चॉइस तो और कोई है नहीं, आप इनहेलर यूज़ कर लें फिर। तो उसने इसको यूज़ किया, उसके भी जो फिट्स थे वो ठीक हो गए। और इसी तरह मैं जैसे सोशल मीडिया पर भी मैंने बहुत सारे लोगों को ये बताया, जैसे इंस्टा पे मैं बताती थी, और एक बच्ची का मुझे मैसेज आया कि जो बहुत परेशान थी, वो मैं उसका मैसेज भी आपको दिखाऊंगी। तो चलें उसका मैसेज पढ़ते हैं। आंटी, आपसे एक चीज़ डिस्कशन करनी है। मुझे बहुत शदीद कफ़ है जो जाती ही नहीं। हर तरह की दवाइयाँ, हर तरह के टोटके, हर तरह का सिरप ले चुकी हूँ। डॉक्टर भी समझ में नहीं आता मुझे क्या हुआ है, और वो भी कफ़ का सिरप देता है और कहता है कि ठीक हो जाओगी, मगर खांसी इतनी बुरी है, इट इफ़ेक्टिंग माई ऑल लाइफ, कमज़ोर कर रही है, पेन भी हो रही है, कफ़ करते वक्त रात में ज़्यादा हो जाती है,
और नॉन स्टॉप होती है। कभी कभी तो खांस खांस कर हालत बहुत बुरी हो जाती है। प्लीज़ टेल मी क्या करूं? अम्मी भी परेशान हैं और हर तरह का टोटका कर चुकी हैं, मगर ये खांसी ख़त्म नहीं हो रही है। क्या करूं? प्लीज़ बताइए। मैंने उसको यही रेमेडी बताई और फिर मैंने उसको कहा कि मुझे फीडबैक देना आप, कि जब आप ठीक हो जाओगे तो मुझे इसका फीडबैक चाहिए। अल्हम्दुलिल्लाह आंटी, आपने जो बताई थी रेमेडी कफ़ के लिए, मैंने दिन रात किया आपका टोटका, रात दिन दुआ की अल्लाह से और ज़मज़म भी पीती रही, बिकॉज़ आई एम लिविंग सऊदी अरेबिया नियर मक्का। आंटी, मुझे काफ़ी फ़र्क पड़ा है आपकी रेमेडी से और सुकून मिला है। सो मच ना, थैंक यू सो मच नाहिद आंटी। अल्लाह आपको खुशियाँ दे और लंबी ज़िंदगी दे, आमीन सुम्मा आमीन। तो मैंने उसको जवाब दिया कि मुझे आपसे कुछ नहीं चाहिए, बस आप मुझे और मेरी फैमिली को अपनी दुआओं में याद रखें। तो उसने जवाब दिया, इंशाल्लाह आप तो बिना बोले ही आप और आपकी फैमिली हमारी दुआओं में हैं और अल्लाह आप सबको अपने घर का दीदार नसीब करे और आप जब सऊदी आएँ तो मुझसे ज़रूर मिलें। तो मैंने जवाब दिया, इंशाल्लाह हम ज़रूर मिलेंगे, ताकि मैं सब लोगों के साथ इसको शेयर कर सकूं, बहुत कॉन्फिडेंस के साथ, पूरे एविडेंस के साथ। तो चलिए अब अपनी रेमेडी की तरफ चलते हैं। 1 टीस्पून कलौंजी लेनी है, उसको मोटा मोटा पीसना है और ½ टीस्पून ब्लैक पेपर लेना है। इनको मिक्स कर देना है और फिर इसको शहद में मिला लेना है और उतना ही शहद उसमें डालें जिसमें एक पेस्ट सा बन जाए, गाढ़ा गाढ़ा सा पेस्ट बन जाए। बहुत छोटे बच्चे हैं उनको 1 पी के दाने के बराबर देना है और थोड़े से बड़े हैं तो उनको क्वार्टर दे दें। बड़े एडल्ट्स के लिए तो ½ टीस्पून भी 3 टाइम्स अ डे ले सकते हैं और 4 टाइम्स भी लिया जा सकता है। तो अब ज़ैद और फवाज मुझसे कहते हैं कि ममा, हमारे जो फ्रेंड्स हैं, हमारे जो एज फेलो हैं, उनको स्टमक के ये मसाइल हैं, उनको हेल्थ के ये इश्यूज़ हैं, तो हम तो अल्हम्दुलिल्लाह हमें तो ग्लासेस भी नहीं लगे अभी तक और हम बिल्कुल ठीक ठाक हैं। तो मैं उनको यही जवाब देती हूँ कि देखो बेटा, जब आप छोटे थे ना तो आपकी मम्मा ने बहुत वाइज डिसीजंस लिए थे, यानी आपको ज़्यादा मेडिसिन नहीं दी थी, केमिकल्स नहीं दिए थे और हेल्दी फूड दिया था खुद कुक करके। तो उसकी वजह से आप लोगों की हेल्थ अभी तक ठीक है। तो अपना, अपने बच्चों का, अपने घर वालों का ख्याल रखें। अल्लाह ताला हम सबको इसकी तौफीक दे। मैं आप सबको अल्लाह की पनाह में देती हूँ। फ़ी अमानिल्लाह।